नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके नए YouTube चैनल दादी की पोटली में। दोस्तों, जैसा कि सर्दियां आ गई है, इसमें बच्चों से लेकर बूढ़े तक सभी सर्दी जुकाम जैसी बीमारियों के शिकार हो जाते हैं, क्योंकि ये फ्लू वायरल इन्फेक्शन है। इस पर दवाइयों का भी तुरंत असर नहीं होता। साथ ही छोटी बीमारियों के लिए दवाई लेना बॉडी के लिए सही नहीं होता, लेकिन दादी माँ की पोटली के नुस्खे अपनाकर इन्हें सामान्य किया जा सकता है। ऐसा करने से आपको काफ़ी राहत मिलेगी। फर्स्ट, मेथी पाउडर और काली मिर्च पाउडर को मिक्स करें। इस मिक्सचर को शहद के साथ मिलाकर छोटी छोटी गोलियां बना लें। इसे दिन में तथा रात को सोते समय खाकर सोएं। ऐसा करने से आप सर्दी जुकाम से जल्दी बाहर आ जाएंगे। सेकंड, गर्म पानी या फिर गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से सर्दी जुकाम में तेज़ी से फ़ायदा होता है। थर्ड, गाजर के जूस में बहुत से विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो सर्दी जुकाम में आराम देते हैं। फोर्थ, लहसुन, ये सर्दी जुकाम से लड़ने में काफ़ी मददगार साबित होता है। इसमें एसिलिन नामक एक रसायन होता है जो एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी फंगल होता है। इसकी 5 कलियों को घी में भूनकर खाएं। ऐसा 1-2 बार करने से जुकाम में आराम मिलता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।